Welcome to my YouTube channel Learning Hub with प्रोफेसर वसीम। अच्छा डियर स्टूडेंट्स, आज हम ये जानेंगे कि जो स्नीजिंग है यानी छींक है वो क्यों आती है, कब आती है और इसकी क्या वजह होती है और इसके पीछे साइंस क्या है, क्या रीज़न होती है। अच्छा डियर स्टूडेंट्स, जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल, ठीक है, फॉरेन पार्टिकल यहाँ हमारे नोज में इंटर होता है, जैसे ही वो नोज में इंटर होता है, अब यहाँ टीनी क्या होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं, हम सीलिया कहते हैं। अब ये सीलिया इरिटेट होते हैं। अब जैसे ही ये इरिटेट होते हैं, यहाँ पे एक नर्व होती है, उसे कहते हैं ट्राइजेमिनल नर्व। ठीक है, ये क्या है, ट्राइजेमिनल नर्व। ये ट्राइजेमिनल नर्व जो है ये पैगाम लेके जाती है दिमाग की तरफ। ठीक है, दिमाग जो है फिर यहाँ से पैगाम भेजता है बॉडी को, कि खास तौर पर फेफड़ों की तरफ, कि आप जो है वो करें और हवा से भर जाएं, जिसके नतीजे में क्या होता है, फेफड़े जो होते हैं वो हवा से भर जाते हैं। ठीक है, ये जब ये हवा से भर जाते हैं तो यही हवा बाहर निकलती है। ठीक है, अब इस दौरान क्या होता है, हमारी जो टांग होती है, जुबान होती है, ऊपर की तरफ उठती है, हमारे जो फेस के मसल्स हैं वो कुछ इस तरह हो जाते हैं। ठीक है, हमारी आंखें बंद हो जाती हैं। तो यहाँ फेफड़ों से जो हवा स्टोर हुई थी वो 160 किलोमीटर पर आवर, यानी एक घंटे में 160 किलोमीटर की रफ्तार से ये यहाँ से होती हुई जब किस में आती है, नोज में आती है, तो जहाँ यहाँ पे जो क्या है, डस्ट पार्टिकल्स हैं। ठीक है, ये क्या है, डस्ट पार्टिकल। अब इन डस्ट पार्टिकल्स को ये क्या करती है, यहाँ से फौरन क्या करती है, बाहर धकेल देती है। ठीक है, तो इसी वजह से ये तेजी से जो है, यानी इतने प्रेशर से जो है ये हवा निकलती है। अब हत्ता के अब जिसमें जो वाटर वेपर्स होते हैं और म्यूकस होता है, उसको भी 160 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से जो है वो बाहर निकलना पड़ता है। उसके बाद फिर जो ये सीलिया होते हैं हमारे नाक के अंदर, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है, तीन हेयर लाइक स्ट्रक्चर, वो फिर क्या होती है, रिलैक्स मूड में आती है। ठीक है, वो रिलैक्स होती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।